बंगोपसागर सृष्टि गभीर अवपात 3 जिले में भीषण वर्षा नहीं सतर्कता। भारतीय पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में सृष्टि होता गभीर अवपात सीधा सड़क पश्चिमबंग और उत्तर ओडिशा उपकूल आड़ को गति करुछि। या प्रभाव में ओडिशा रे विशेषकर उत्तर उपकूल जिला और पश्चिमबंग अधिकांश स्थान में हालुका मध्यम धरणर वर्षा हेब। केतेक स्थान में अति प्रबल अत्यंत प्रबल वर्षा हेबा नहीं आशंका रही। तलिया अंचल में जलबंदी और आकस्मिक बन्या परिस्थिति सृष्टि हो पारे। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर एवं आखपाख उपकूलवर्ती जिलागुड़िक घंटा प्रति 50 ରୁ 60 किलोमीटर बेगरे पवन बहिब, जहाँकि बेले बेले 70 किलोमीटर पर्यंत वृद्धि पाइपरे। ओडिशा पश्चिमबंग उपकूल में समुद्र अशांतरू अति अशांत हेब। मत्स्यजीवी को समुद्र भितर को न जावा पाई संपूर्ण बारण करा जायछि। आसंता 24 घंटा 4 जिला अर्थात बरगड़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ जिला को ऑरेंज अलर्ट, 12 जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। उत्तर पश्चिम बंगोपसागर में पश्चिमबंग उपकूल निकट में सक्रिय रही गभीर अवपात घंटा प्रति प्राय 2 किलोमीटर बेगरे धीरे धीरे पश्चिम दिग को गति करुछि। पश्चिमबंग दीघा ठारू 30 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में, कंटाई ठारू 30 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में, सागर द्वीप ठारू 50 किलोमीटर पश्चिम में, हलदिया ठारू 70 किलोमीटर दक्षिण पश्चिम में, ओडिशा बालेश्वर ठारू 70 किलोमीटर पूर्व में एवं क्यानिंग ठारू 130 किलोमीटर पश्चिम दक्षिण पश्चिम में अवस्थित रही। जार प्रभाव में सारा राज्य में वर्षा प्रभाव रही बेले उत्तर ओडिशा रे भीषण वर्षा संभावना। आसंता 24 घंटा 4 जिला अर्थात बरगड़, संबलपुर, झारसुगुड़ा, सुंदरगढ़ जिला को ऑरेंज अलर्ट, 12 जिले में प्रबल वर्षा नहीं येलो अलर्ट जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग केन्द्र। ब्यूरो रिपोर्ट एटीवी ओडिशा लाइव।